जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी वीडियो के माध्यम से लाइव दिखाने वाला हूँ कैसे आपको सुखोई पहुंचना है दोस्तों, सुखोई फिजिकल सेंटर में। तो अगर आपका भी फिजिकल सेंटर सुखोई है, अगर जाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत आ रही है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों कुछ ही मिनट में हम लोग जो है गुवाहाटी जंक्शन पहुंच जाएंगे और उसके बाद जो है हम लोग को डायरेक्ट जो है दीमापुर के लिए गाड़ी वहीं से रंगिया एक्सप्रेस मिल जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो देख सकते हैं हम लोग गाड़ी में बैठ गए हैं रंगिया एक्सप्रेस में। और तो साथ ही हम देख सकते हैं हम लोग दीमापुर जंक्शन पहुंच गए हैं। देख सकते हैं ये है दीमापुर जंक्शन। आप लोग को भी यहीं पे आना है। अगर आप की कोई भी किसी कारण से अगर आप लोगों का ट्रेन से मिस हो जाता है या आप दीमापुर से ऑटो से आना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले यहीं पे आ जाना है दीमापुर दोस्तों। ठीक है, दीमापुर आने के बाद मैं आप लोग को पर्सनल सजेशन दूंगा दोस्तों। ये वाला होटल बहुत ही सही है, जिसमें आपको भर पेट पूरा खाना जो कि पूरा जितना खाने का मन है खा सकते हैं दोस्तों। ठीक है, बहुत ही अच्छा खाना दोस्तों मुझे लगा है, इसीलिए मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, बहुत ही सही खाना है और पूरा भर पेट जितना खाना खाइए एक ही बार दोस्तों। ठीक है, 70 रुपये ले रहा है दोस्तों खाना का, और फिर जो है आपको पूरा भर पेट खाना दे रहा है दोस्तों। खाना बहुत ही सही है और बहुत ही अच्छा है, तो आप लोग भी खा सकते हो दोस्तों। तो मुझे अच्छा लगा, इसीलिए मैं इसका अपने वीडियो में बताया दोस्तों। ठीक है, तो अब हम लोग जो है गाड़ी बैठ गए हैं सुखोई के लिए। सुखोई के लिए जाने के लिए दोस्तों 2 गाड़ी चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, आपको पहले बात तो आपको 3rd माइल जाना पड़ेगा और उसके बाद आपको 7th माइल वाला दोस्तों। देखिए, जब आप बैठिएगा ना ऑटो में तो आपसे पूछेगा कि कौन सा सेंटर जाना है, तो आप लोगों को बोलना है सुखोई। ठीक है, सुखोई 3rd माइल वाला वो पूछेगा तो 3rd माइल वाला नहीं जाना है, हम लोग 7th माइल वाला जाना है। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग सुखोई के लिए गाड़ी बैठ गए हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसी प्रकार से आप लोग को आना है, ऑटो वाले से पूछ लेना है और उसके बाद सुखोई के लिए गाड़ी बैठ जाना है दोस्तों। हम लोग सुखोई पहुंच जाएंगे दोस्तों। तो हम लोगों से 120 रुपये बोल के बैठाया दोस्तों। ठीक है, 120 रुपये बोला कि सुखोई का भाड़ा है, तो हम लोग कुछ नहीं बोल पाए। 2 कैंडिडेट थे तो हम लोगों ने मैं बोला ठीक है चलिए कोई नहीं, बैठ गए हैं। और फिर अब हम लोग थोड़ी देर में जो है हम लोग का 3rd माइल आएगा। 3rd माइल के आगे जाना है दोस्तों हम लोगों को। तो देख सकते हैं ऑटो चल पड़ी है दोस्तों। आप देख सकते हैं पहली गाड़ी से हम लोग उतर गए हैं। अब हम लोग को जहाँ पे उतारा है वहाँ से हम लोगों को लेफ्ट की तरफ रोड क्रॉस करके जाना है दोस्तों। ठीक है, आप लोगों को भी यही बोर्ड एकदम शो होगा दोस्तों, तो आप लोगों को भी एग्जैक्टली यहीं पे उतरना है, मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों। और फिर उसके बाद वहीं पे बगल में ऑटो मिल जाएगा दोस्तों और फिर ऑटो में बैठ जाना है। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है सुखोई जंक्शन। अगर आप ट्रेन से जाइएगा तो आप लोगों को ये मिलेगा। ठीक है, हम लोग ऑटो से आ रहे हैं तो देख सकते हैं ये सुखोई जंक्शन और यहीं तक ट्रेन आती है। ठीक है, और एंड हो जाती है दोस्तों। अगर आप लोग ट्रेन से आ रहे हैं तो बहुत ही अच्छा बात है दोस्तों। हम लोग का तो ट्रेन मिस हो गया, इसीलिए हम लोगों को ऑटो से आना पड़ रहा है। ठीक है, तो अगर आप लोग आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला दोस्तों। और पिछले वाले भैया को हम लोगों ने 70 रुपये करके करीब मैंने दिया और इसके बाद हम लोग बैठ गए इस ऑटो में। अब देखते हैं भैया जी कितना पैसा लेते हैं नेक्स्ट। तो दोस्तों यहाँ पे भी हम लोग से भैया ने 80 रुपये चार्ज कर दिया। हम लोगों का 120 की जगह हम लोगों को उससे ज़्यादा लूट किया गया, तो आप लोग भी थोड़ा केयरफुल होकर के आइएगा दोस्तों। फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ARTCS सुखोई। तो बहुत ही आसानी से आप लोग पहुँच सकते हैं ऑटो से, कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों। दीमापुर से आ सकते हैं, नहीं तो ट्रेन से अगर आइएगा तो मेरे तरह से बहुत ही बेस्ट होगा दोस्तों। ट्रेन से कोई झंझट नहीं है और पैसा भी आसानी से अच्छे से बच जाएगा दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं दोस्तों। देख सकते हैं, ठीक है, यही है सुखोई। तो आज फर्स्ट डे है, कल फर्स्ट डे होगा दोस्तों। 20 तारीख से फिजिकल स्टार्ट है क्लर्क का। ठीक है, तो आज हम लोग 19 तारीख को ही आ गए दोस्तों। ठीक है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो आप लोग का यही जंक्शन है। ठीक है, यहीं पे आप लोग को उतरना पड़ेगा। देख सकते हैं हम लोग शाम शाम को घूमने के लिए आए हैं। अगर ट्रेन से आना है तो यही जंक्शन है, सेम टू सेम यही जंक्शन है दोस्तों। आप लोगों को 2 ट्रेन आती है। ठीक है, एक शाम को चलती है समथिंग 6:30 बजे आसपास पैसेंजर ट्रेन, और उसके बाद जो है दोस्तों एक एक्सप्रेस ट्रेन जो है समथिंग 4 बजे के आसपास, डोनियो पोलो एक्सप्रेस। ठीक है, जो कि हम लोग जिससे आने वाले थे, जो कि हम लोग छूट गई। 2 ट्रेन चलती है, एक पैसेंजर और एक एक्सप्रेस। ठीक है, उससे जो है आप लेकर के यहाँ पे सुखोई आ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं दोस्तों। और हम तो रिकमेंड करेंगे दोस्तों आप लोग ट्रेन से आइए। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं यही है सुखोई।
स्टेशन दोस्तों, सुखोई रेलवे स्टेशन। तो फाइनली दोस्तों रेलवे स्टेशन में उतरने के बाद आप लोगों को लगभग 1 किलोमीटर आसपास चलना पड़ेगा दोस्तों, और आप जो है अपने डेस्टिनी पे पहुंच जाइएगा दोस्तों। ठीक है, मतलब ARTCS सुखोई का जो सेंटर है, फिजिकल सेंटर दोस्तों, देख सकते हैं ये खाने पीने का भी इधर इंतजाम स्टॉल लगा हुआ है, साइड में आपको दिख रहा होगा दोस्तों। ठीक है, तो अगर आप आना चाहते हैं तो आ सकते हैं। 2 तरीका था, मैंने दोनों तरीका बता दिया वीडियो के माध्यम से दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों।